तो क्या आप लोग बता सकते हो कि ढांडा न्योली वाला ने यहाँ कौन सा फ्लो यूज किया है? गाडे में लाके न गाडे बाडे जो बने थे ठाडे आते भी नहीं है दादे फिर हैं बने कई प्यादे लादे। पहले लिरिकल ब्रेकडाउन की बात करें तो जाडे लाडे गाडे बाडे और थाडे राइम्स की मतलब यहाँ मल्टीसिलेबिक राइम यूज है और डी साउंड से यहाँ कॉन्सोनेंस का पता चलता है। और सेकंड लाइन में आधे दादे और प्यादे को परफेक्ट राइम किया है, साथ में लोगों को प्यादे कहा गया है मतलब मेटाफर का यूज है। और स्ट्रक्चर को ध्यान से देखें तो साफ पता चलता है कि यहाँ पैरेललिज्म का यूज किया गया है जो फ्लो को और ज्यादा टाइट बना रहा है। अब बात करें फ्लो की तो राइम स्कीम, फ्लो और डिलीवरी देख के साफ पता चलता है कि यहाँ मशीन गन फ्लो यूज किया गया है। और मशीन गन फ्लो की फुल डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल पे जरूर आएगी। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और रैप्सप्लेन फैमिली का हिस्सा बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।